सभी को ओम प्रणाम नमस्ते। प्राकृतिक चिकित्सा शिविर का आज समापन 5वां दिवस। 5 दिवसीय हमने यहाँ पर प्राकृतिक योग चिकित्सा शिविर रखा था न्यू क्रिएशन इंटरनेशनल स्कूल बसूरिया में, जहाँ पर 5 दिन की थेरेपी दी गई थी। प्राकृतिक चिकित्सा, न्यूरोथेरेपी, षटकर्म, पंचकर्म का उपचार दिया गया था। तो हमारे सामने एक साधक बैठे हैं जिनको काफ़ी समस्या थी और उन्हें क्या क्या समस्या थी, वो कहाँ से हैं, वो आपको बताएंगे और किस प्रकार की क्या क्या थेरेपी ली और कितना लाभ मिला, ये आपको बताने जा रहे हैं। तो आदरणीय, आपका क्या नाम है? डालचंद। डालचंद। पूरा नाम? पूरा नाम डालचंद कौरव। कौरव। डालचंद कौरव। कहाँ से? चारगांव से। चारगांव से। डालचंद कौरव जी चारगांव। चारगांव। कितनी उम्र है आपकी? हमारी 70 साल। 70 साल की। क्या बीमारी है आपको? हमें सांस भरात है जी। तो खांसी चला है। अच्छा, कब से है ये समस्या? 2 साल हो गई। 2 साल से है। अच्छा अच्छा। और कमर दर्द कर रहा है। अच्छा अच्छा। तो आपने यहाँ किस किस चीज़ का इलाज लिए? हमने जो ये इलाज लियो है तो कमर को जी और सांस को जी हाँ और खांसी को। खांसी, तीनों का आपने यहाँ इलाज लिया। हाँ। तो कैसा लग रहा है आपको यहाँ पर? अच्छा लग रहा हो। कितना आराम समझ में आ रहा है? हमें आधा आराम। आधा आराम हो गया आपको 5 दिन में? हाँ, अच्छा अच्छा। तो यहाँ पे क्या क्या थेरेपी हुई, आपको कुछ है जानकारी? नहीं। मतलब मसाज थेरेपी और ये जल नीति वगैरह? भाई थी। अभी नाक में दवाई डाली गई? हाँ, नाक में दवाई डाली थी। अच्छा अच्छा। और तेल का मालिश भी हुआ था। अच्छा अच्छा। जी जी मसाज जी भी हुई थी। जी जी। हाँ। तो ये हम लोग अच्छा काम कर रहे हैं? नहीं, अच्छा है, बढ़िया काम। बढ़िया काम है ना? बढ़िया काम। तो हमारे जो चिकित्सक हैं, डॉक्टर हैं, उनसे खुश हैं आप? हाँ, बढ़िया। कोई नाराजगी तो नहीं? नहीं, कुछ नहीं। अच्छा लग रहा है ना? अच्छा लग रहा है। सभी को करवाना चाहिए ना? बैठे बतिया रहेंगे। जी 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 जी। इतने बतिया न सकते। अच्छा, इतनी बात नहीं कर पाते थे आप? बैठ नहीं सकते। अच्छा, बैठ नहीं सकते थे। हाँ। और हमने सुना था कि आप सीढ़ी नहीं चढ़ पाते थे। शुरू देना। अच्छा, नहीं इसके नीचे ही इलाज होता हूँ। अच्छा, नीचे इलाज हुआ था? हाँ। सीढ़ी चढ़ नहीं पा रहे थे? नहीं चढ़ पा। डॉक्टर लोग नीचे गए थे इलाज करने? सब इलाज। तो फिर कितने दिन इलाज नीचे चला? नहीं, एक ही दिन। शुरू दिन बस शुरू। फिर दूसरे दिन? दूसरे दिन हम सीढ़ी चढ़ कर 2 दान गैल में बैठे और आगे चढ़ कर ऊपर। दूसरे दिन आप 2 बार बस रुके और सीढ़ी चढ़ के आ गए थे। और तीसरे दिन कहूँ नहीं रुके, मैं डायरेक्ट आ गए। इतना ज्यादा असर? हाँ। तो ये तो बहुत बड़ी बात हो गई आपके लिए। अब हम 2-3 दान चढ़ उतर जाते हैं। हाँ। हमें सांस खांसी नहीं भरा है। अरे वाह। हाँ। बहुत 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 बढ़िया। अब नहीं हो। अच्छा अच्छा अच्छा। तो बहुत आराम है। आपने सुना कि शुरू दिन सीढ़ी नहीं चढ़ पा रहे थे? हिम्मत नहीं थी हमारी मोटरसाइकिल से बैठने की। मोटरसाइकिल में बैठने की भी हिम्मत नहीं है? और आप 1-2 बार उतर जा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं हो रही? दिक्कत नहीं है, चले आते हैं, कोई बात नहीं। अब कोई बात नहीं है। वाह वाह, बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया। तो आपने सुने कि इनको श्वास भराती थी। पहले दिन ये नीचे ही ट्रीटमेंट लिए क्योंकि हम लोग यहाँ ऊपर ट्रीटमेंट दे रहे थे, तो ऊपर चढ़ नहीं पा रहे थे। तो अब रेगुलर चढ़ के आ रहे हैं और अभी ऑटोमेटिक खुद ही उतर जाएंगे? आप उतर जाए बिल्कुल। सहारा लेके चढ़ रहे क्या? नहीं, कुछ नहीं है, खुद ही चल जा रहे हैं? अरे वाह, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपको।